रोज कहीं ना कहीं लाठी चार्ज हो जाती है। अगर पिछले 3-4 दिन की बात करें तो 3-4 दिन रोज पुलिस ये सरकार लाठी डंडे की सरकार है। इसलिए बिहार की जनता कह रही है 2005 से 25 बहुत हुए नीतीश, अब लाठी डंडे की सरकार नहीं चलेगी। अब लोगों के हाथ में कलम मिलेगा और परिवर्तन लोग चाहते हैं। लोग चाहते हैं लोगों को नौकरी मिले, लोगों को न्याय मिले, हक मिले, लेकिन ये लोगों का हक अधिकार छीन रही है, सम्मान नहीं देते, ये लाठी डंडे बरसाने का काम करते हैं। इसलिए लोग त्रस्त हो चुके हैं इस एनडीए सरकार से। तो आप क्या कहना चाहेंगे उन छात्रों को जो आंदोलन कर रहे थे? पिछली बार आप आए थे तो कहे थे कि हम रोजगार देंगे, इस बार क्या? नहीं, नौकरी रोजगार तो सबसे बड़ा मुद्दा है बिहार में, और 20 के बाद से ऐसा हुआ है, जब से तेजस्वी कहने लगा है तब से देश भर में कहीं भी चुनाव अगर होता है तो नौकरी और रोजगार के बारे में बात होती है, वादे होते हैं। लेकिन हमने 17 महीने में करके दिखाया है और भी करेंगे। हमारा सपना है बिहार के हर एक लोगों को, बेरोजगारों को, चाहे वो पुरुष हो महिला हो, सबके हाथ काम मिले, ऐसी व्यवस्था हम लोग करेंगे। आप समझ सकते हैं कि किस प्रकार से मंत्री एक पत्रकार पर हाथ उठाता है, गाली गलौज करता है, कपड़े फाड़ता है, उसके कैमरे को छीनने की कोशिश करता है, जबरन अपने गाड़ी में घुसा करके पीटता है, ले जाने की कोशिश होती है। तो ये जंगल राज नहीं है। कहाँ है वो मंत्री, कहाँ दुबके हुए हैं? और पीछे से बनावटी मिलावटी एफआईआर करवाया जाता है हम लोगों पर, जो न्याय के लिए लड़ रहा है। सब लोग इन लोगों का खेला समझ गए हैं। ये तानाशाही और जंगल राज, ये भाजपा के गुंडाई मंत्रियों को बिहार की जनता सबक सिखाएगी। कह रहे थे कि जो गलती हो गया अब आप लोग के साथ कभी नहीं आएंगे। उसी पूर्णिया में हमारे साथ भी साझा रैली की गई थी, जब अमित शाह जी का रैली हुआ था, तो उसके बाद। और जो कल बातें कह रहे हैं वही बात वो उस रैली में भी हमारे साथ बैठ करके कर रहे थे कि अब भाजपा के साथ नहीं जाएंगे, अब जो गलती होगी तो। अब वो उनको ले कौन रहा है? अगर वो आना चाहे तो आप फिर से गठबंधन करेंगे? तो फिर आप कहेंगे कि मेरे चाचा हैं। अब तो भाजपा के लोग उनको भगाना चाह रहे हैं, तो चुनाव है इसलिए मजबूरी है। आप लोगों का अब कोई सवाल नहीं है। हाँ, उम्र हो गया है, सम्मान है उम्र के नाते, बुजुर्ग है, लेकिन देखिए, वोटर अधिकार यात्रा समाप्त करने के बाद जो बाकी के जिले जो बचे हुए थे, जहानाबाद हो, बेगूसराय हो, खगड़िया हो, मधेपुरा हो, तो इन जिलों को कवर करने के लिए हम लोग जो है बिहार अधिकार यात्रा पर हम निकले हैं, ताकि हर लोगों के पास हम लोग पहुंच सके। और एक नए संकल्प के साथ हम लोग निकले हैं, ताकि नया बिहार बनाना है, विकसित बिहार बनाना है, जहां ये यात्रा केवल तेजस्वी की यात्रा नहीं है, नौजवान बेरोजगारों की यात्रा है, ये माओ बहनों की सुरक्षा और सम्मान की यात्रा है, ये मेहनत करने वाले जो किसान मजदूर हैं, ये उनके हित की यात्रा है। बिहार में इंडस्ट्री कारखाने आए, ये उसकी यात्रा है। अच्छी चिकित्सा व्यवस्था हो, अच्छी शिक्षा की व्यवस्था हो, ये उसके लिए ये यात्रा है। गरीबी मिटे, ये उसके लिए यात्रा है। जो बिहार का अधिकार बनता है, ये उसके लिए है। तो हम लोग तो जनता के बीच ज़्यादा से ज़्यादा पहुंच रहे हैं, और जनता इस बार जो है परिवर्तन की मूड में है। लेकिन एक बार जहां भी जा रहे हैं, जनता कह रही है कि भ्रष्टाचार बहुत बढ़ गया, अपराध बहुत बढ़ गया। तो हम कहना चाहते हैं, जब तेजस्वी आएगा, जब हमारी सरकार होगी, तो भ्रष्टाचार मुक्त सरकार हम देंगे, अपराध मुक्त सरकार देंगे। जब तक अपराध मुक्त और भ्रष्टाचार मुक्त बिहार नहीं बनेगा, तब तक जो है निवेश नहीं आ सकता। और आप सब लोग जानते हैं कि तेजस्वी जो है अनुशासन को मानने वाला है, चाहे अपने पार्टी की बात हो या बिहार में बात हो। अगर कोई जाति धर्म के अगर कोई अराजकता पैदा करेंगे या गुंडागर्दी करेंगे और हमारी सरकार रहेगी, तो चाहे
कोई अपना हो या बेगाना हो, किसी को जो है तेजस्वी छोड़ेगा नहीं। हमारे गठबंधन में कोई कंफ्यूजन नहीं है और बिहार की मालिक जनता जो है वो मुख्यमंत्री बनाती है। इस बार बदलाव चाहते हैं। आप बिहार के किसी व्यक्ति से जाके पूछिए, सर्वे कराइए कि किसे वो देखना चाहते हैं, जवाब मिल जाएगा। तेजस्वी यादव को देखना चाह रहे हैं लोग। अब हम क्या बोले, जनता से पूछिए। लेकिन हमारे गठबंधन में मुख्यमंत्री चेहरे को लेकर कोई कंफ्यूजन नहीं है, समय पर घोषित कर दिया जाएगा। आए थे पूर्णिया, कई योजनाओं का शिलान्यास किया, कई वो चुनाव तक आएंगे। जैसे 15-15 लाख रुपए खाते में मिला वैसे दे के चले जाएंगे। हर साल 2 करोड़ नौकरी मिला वैसे दे करके चले जाएंगे। ये प्रधानमंत्री जी केवल जुमलों की बारिश है और कुछ नहीं। क्यों नहीं प्रधानमंत्री जी, इतनी बिहार की चिंता है आपको तो आप बिहार को विशेष राज्य का दर्जा दे दो। क्यों नहीं दे रहे विशेष राज्य का दर्जा? जितनी सरकारी स्कीमें हैं, केंद्र की योजनाएं हैं, बिहार को आधा पैसा क्यों देना पड़ता है उन योजनाओं में? माफ कर दो। ये बनावटी बातों से, अब जुमलों की बारिश से बिहार की जनता ठगवाने वाली नहीं है। नीतीश जी कल फिर से